हेलो साथियों, नमस्कार। आपके अपने यूट्यूब चैनल आरकेएम टेक इन्फो पर आप सभी साथियों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। साथियों, राजस्थान हाईकोर्ट द्वारा सिस्टम असिस्टेंट भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है और इसका रिजल्ट घोषित करने के बाद अब आप क्या रणनीति अपनाएं, टाइपिंग टेस्ट के लिए क्या नियम रहेंगे, सिलेक्शन किसका होगा, फाइनल कट ऑफ क्या रह सकती है, इन सब के बारे में दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे। इसलिए आप अंत तक हमारे साथ बने रहे। और दोस्तों, जो अभ्यर्थी पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर आए हैं उनसे अनुरोध रहेगा आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन प्रेस करके रखें, जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल सके। साथ ही अन्य भर्ती परीक्षाओं की जानकारी के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर ले। आपको समस्त तरह की अपडेट वहाँ पर भी मिलती रहेगी। साथियों, राजस्थान हाईकोर्ट ने सिस्टम असिस्टेंट भर्ती दिसंबर माह में निकाली थी और उसके बाद दोस्तों इसका एग्ज़ाम करवाकर और आज रिजल्ट भी जारी कर दिया गया है। मात्र 3 महीने में इसका रिजल्ट जारी किया है। साथियों, जो अभ्यर्थी इसमें पास हुए उनको हमारे यूट्यूब चैनल आरकेएम टेक इन्फो की तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई हो। दोस्तों, इसमें अब आपका सिलेक्शन के लिए सेकंड चरण टाइपिंग टेस्ट होगा। टाइपिंग टेस्ट के बाद आपका एफिशिएंसी टेस्ट भी उसके साथ होगा। उसके बाद रिटन एग्ज़ाम, टाइपिंग टेस्ट और एफिशिएंसी टेस्ट में जो अभ्यर्थी पास होंगे उनको 3 गुना अभ्यर्थियों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और इंटरव्यू में जो अभ्यर्थी पास होंगे उसमें से फाइनल कट ऑफ निकाली जाएगी। तो दोस्तों, मैंने पहले से बोल रखा था कि जो अभ्यर्थी सिस्टम असिस्टेंट सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का एग्ज़ाम दिए या देने वाले हैं वह अभी से टाइपिंग स्टार्ट कर दे, क्योंकि दोस्तों राजस्थान हाईकोर्ट का नियम होता है, ये बहुत जल्दी परीक्षा करवाता है और उसका रिजल्ट जारी कर देता है। इसलिए अब इसमें टाइपिंग टेस्ट भी आपको ज़्यादा समय नहीं मिलेगा। टाइपिंग टेस्ट आप देखना, अप्रैल माह में इसके टाइपिंग करवा ली जाएगी और इसके बाद मई में इसके इंटरव्यू भी जहाँ तक हो सकता है करवा सकते हैं और जून तक इसकी पोस्टिंग दी जा सकती है। इसलिए जो अभ्यर्थी अभी तक भी टाइपिंग नहीं करे दोस्तों, आज से टाइपिंग के लिए लग जाए। सूचना सहायक भर्ती परीक्षा में टाइपिंग के लिए मात्र 20 की स्पीड मांगी है, लेकिन दोस्तों इसमें आपको टाइपिंग के लिए लगभग 28 की स्पीड चाहिए। हिंदी और इंग्लिश में 28 से 30 की स्पीड आपकी होनी चाहिए। तो दोस्तों इसमें स्पीड थोड़ी ज़्यादा मांगी है, तो आपको मेहनत भी थोड़ी ज़्यादा करनी होगी। और उसके बाद एफिशिएंसी टेस्ट है, उसका भी आपको प्रैक्टिस करनी होगी। एफिशिएंसी टेस्ट के लिए आप एमएस ऑफिस में एमएस वर्ड और एक्सेल को आप अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर ले। इसी में से दोस्तों आपको इसमें से कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे और उसी प्रश्नों को आपको दिए गए पैराग्राफ या एक्सेल में आपको आंसर देना होगा। इसलिए दोस्तों आप एफिशिएंसी टेस्ट और टाइपिंग की अधिक से अधिक तैयारी करें। अब दोस्तों टाइपिंग टेस्ट व इंटरव्यू के बाद इसकी फाइनल कट ऑफ बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। साथ ही रिटन एग्ज़ाम में जो कट ऑफ निकाली है उसमें फाइनल में जाते जाते आपके 5 से 6 नंबर और बढ़ जाएंगे। इसलिए आप अब टाइपिंग व एफिशिएंसी टेस्ट में और इंटरव्यू में अच्छे मार्क्स लाए। जो अभ्यर्थी रिटन एग्ज़ाम के साथ टाइपिंग व एफिशिएंसी टेस्ट व इंटरव्यू में अच्छे नंबर लाएंगे उनके सिलेक्शन के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। अतः दोस्तों आप अच्छी तरह से टाइपिंग व एफिशिएंसी टेस्ट की तैयारी करें। टाइपिंग टेस्ट, एफिशिएंसी टेस्ट व इंटरव्यू का क्या प्रोसेस है, इसकी संपूर्ण जानकारी इस प्रकार है। साथ ही सिस्टम असिस्टेंट भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। इसमें 5 गुना अभ्यर्थियों को पास किया गया है। अब आपके सेकंड चरण का एग्जाम होगा जिसमें टाइपिंग टेस्ट व एफिशिएंसी टेस्ट होगा। इसमें 2 पेपर होंगे, जो फर्स्ट टाइपिंग टेस्ट होगा, सेकंड कंप्यूटर बेस्ड एफिशिएंसी टेस्ट होगा, जिसमें एमएस वर्ड और एक्सेल से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। फर्स्ट पेपर में दोस्तों हिंदी इंग्लिश की टाइपिंग होगी जो 5-5 मिनट की होगी और ये कुल 50 नंबर की होगी, यानी 25 नंबर की हिंदी और 25 नंबर की इंग्लिश। इसमें से दोस्तों दोनों में मिलाकर आपको एससी, एसटी और पीएच कैंडिडेटों को 20 नंबर और अदर कैटेगरी को 22.5 नंबर पास करने के लिए चाहिए। इसी प्रकार एफिशिएंसी टेस्ट होगा जिसमें एमएस वर्ड और एक्सेल आएगा, ये 20 मिनट का होगा और 50 नंबर का होगा। दोस्तों इसमें भी क्वालिफाई करने के लिए एससी, एसटी और पीएच कैंडिडेटों को 20 नंबर और अदर कैटेगरी को 22.5 नंबर चाहिए। इस प्रकार दोस्तों ये पेपर टोटल 100 नंबर का होगा और इसमें दोस्तों टाइपिंग टेस्ट के लिए कुर्तीदेव और इंग्लिश टाइपिंग के लिए आपको कैलिब्री फ़ॉन्ट का प्रयोग करना होगा। कुर्तीदेव और डेवलिस 10 फ़ॉन्ट लगभग समान होता है, इसलिए आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। और दोस्तों इनमें मिनिमम स्पीड जो टाइपिंग के लिए स्पीड रखी गई है वह 8000 की डिस्प्रेशन पर आवर्स आपको कंप्यूटर पर टाइप करना होगा।
ये हिंदी और इंग्लिश दोनों के लिए लागू होगा। साथियों, इसके बाद आपको एफिशिएंसी टेस्ट होगा। एफिशिएंसी टेस्ट में आपको प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर के द्वारा होगा। इसमें आपको फार्मूलाज, फॉर्मेटिंग, टेस्ट पैराग्राफ, पेज, टेबल, एक्सेल वर्ड से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, जैसे इटली हुआ, बोल्ड हुआ, या एक्सेल में कोई फॉर्मेट करना हुआ, पैराग्राफ को सेट करना हुआ, पेज मार्जिन हुआ। ये सब चीज़ें आपको आनी चाहिए, जो एक्सेल और वर्ड का आप एफिशिएंसी टेस्ट अच्छी तरह से तैयारी कर ले। और दोस्तों, इसके बाद आप जो अभ्यर्थी इसमें पास होंगे उसको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इसमें दोस्तों जो रिटन टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट और कंप्यूटर एफिशिएंसी टेस्ट में SC ST और PH कैंडिडेटों के लिए 40% और अदर कैटेगरी के लिए 45% मार्क्स में क्वालिफाई होना आवश्यक है। ये दोनों टाइपिंग टेस्ट, ये रिटन एग्जाम, टाइपिंग टेस्ट और कंप्यूटर एफिशिएंसी टेस्ट में मिलाकर आपको एग्रीगेट 45 नंबर आना आवश्यक है। इसमें दोस्तों 3 गुना अभ्यर्थियों को आपको पास किया जाएगा, जो जिनका इंटरव्यू लिया जाएगा। इंटरव्यू दोस्तों आपका 20 नंबर का होगा। राजस्थान हाईकोर्ट द्वारा स्थापित बोर्ड द्वारा आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। इस प्रकार दोस्तों फाइनल साथ ही इसमें फाइनल रिजल्ट आपका टोटल रिटन टेस्ट, टाइप टेस्ट और कंप्यूटर व इंटरव्यू को मिलाकर आपका अंतिम फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा। साथियों, यदि दोस्तों मेरिट में अभ्यर्थियों के समान अंक आते हैं तो रिटन टेस्ट व टाइपिंग टेस्ट और कंप्यूटर टेस्ट में, तो जिन अभ्यर्थियों के टाइपिंग टेस्ट व कंप्यूटर एफिशिएंसी टेस्ट में अधिक नंबर आए हैं उसको प्राथमिकता दी जाएगी। और यदि इसमें भी समान अंक आते हैं तो उसके एज के आधार पर जो अभ्यर्थी जिसकी एज ज़्यादा होगी उसको इसका फ़ायदा दिया जाएगा और उसको सिलेक्शन में, मेरिट में सिलेक्शन किया जाएगा। धन्यवाद दोस्तों। इसी प्रकार की ताज़ा व नवीनतम अपडेट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल व टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले। साथ ही यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य दबा लें, जिससे नए वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।